نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ببركته إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود شریف پڑھی اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معد الجود والكرم وآله وأصحابه وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلي الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا خاتم النبيين الله تبارك وتعالى کی حمد و ثنا اور حضور جان رحمت جان کائنات آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھ لینے کے بعد رب کریم کی بارگاہ میں دعا ہے مولا کریم ہم تمام مسلمانوں کو دین مبین کا نور کامل عطا فرمائے ہم تمام مسلمانوں کی دینی دنیاوی تمام ضرورتوں کو رب کریم اپنے فضل و کرم سے پورا فرمائے بالخصوص فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کے لیے دعا کریں مولا کریم ان کی غیب سے مدد فرما جو کفار سے برسر پیکار ان کو فتح و نصرت عطا فرما ایک کام ہم میں کہ ہر مسلمان کر سکتا ہے وہ کرنا بھی چاہیے کم از کم اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے ہم دعا کریں جتنا ممکن ہو ان کے لیے ہم دعا کریں الدعاء مخ العبادہ دعا عبادت کا مقصد ہے دعا مومن کا ہتھیار ہے لہٰذا ہمیں چاہیے کم از کم ہم جس درجے میں ہیں اس درجے میں رہتے ہوئے ان کے لیے اتنا تو ہم کر ہی سکتے ہیں اللہ تبارک و تعالی وہ تو کامیاب ہو گئے جنہوں نے شہادت کا مرتبہ پا لیا اور جن کے لیے آزمائش ہیں انشاءاللہ تعالی وہ بھی کامیاب ہو جائیں گے رب کریم ان سب کو فتح و نصرت عطا فرما وقت کی کمی ہے اور گھر کی محفل ہے آپ تمام احباب کے علم میں ہیں تمام سنخانوں نے بتایا کہ محفل جو ہے بسلسلہ گیارہویں شریف محفل میلاد ہے بسلسلہ گیارہویں شریف اور بالخصوص جو اصال ثواب ہے وہ ہمارے محترم جناب خرم شیخ صاحب ان کے والد محترم اور ان کی والدہ محترمہ اور ان کے سسر محترم یہ سب ہمارے رشتہ دار ہیں تو ان کے اصال ثواب کے لیے جو یہ خاص محفل کا اہتمام کیا گیا مولا کریم ہم سب کے مرحومین کی حتمی بخشش و مغفرت فرما کوئی اتنا طویل وقت تو ہے نہیں کہ موضوع بنا کر گفتگو کی جائے کچھ چیدہ چیدہ باتیں آپ کے سامنے پیش کروں گا رب کریم اس کو قبول فرمائے اور اصلاحی باتیں ہوں گی تاکہ ہمیں سننے والوں کو دیکھنے والوں کو اس میں سے کوئی ایسی بات مل جائے کہ جس پر عمل پیرا ہوں تو ہمیں کوئی دین میں بھی فائدہ ہو اور دنیا میں بھی فائدہ ہو قرآن مجید فرقان حمید کی میں نے آپ کے سامنے آیت مبارکہ پیش کی مشہور و معروف سورہ فاتحہ شریف کی آیت مبارکہ یہ سورہ فاتحہ جو احباب نماز پڑھتے ہیں رب کریم سب کو نمازوں کی توفیق عطا فرمائے تو دن میں اگر آپ سنتیں اور نوافل یعنی سنت غیر موقعہ اور نوافل کو آپ نکال دیں تو بھی آپ 32 مرتبہ اس سورت کی تلاوت فرماتے ہیں تو یہ سورت اس اعتبار سے بھی بہت معتبر ہے اور اس کی جو ہے آیتیں رب کریم نے ہمیں خود دعا کا طریقہ بتایا کوشش یہی کرنا چاہیے کہ اس کے معنی پر بھی غور رہے تاکہ نمازوں کے اندر خشوع و خضوع میں مزید اضافہ ہو
और पढ़ने में लुत्फ आए। हम इसके अंदर दुआ करते हैं इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, ए रब हमें सीधे रास्ते पर चला। सीधा रास्ता कौन सा है? आगे ही आयत में इरशाद फरमाया सिरातल लजीना अनअमता अलैहिम, रास्ता उन लोगों का कि जिन पर तूने इनाम फरमाया। कुरान की तफसीर सबसे बेहतरीन कुरान की तफसीर वो है कि जो खुद कुरान बयान करे। अफजल भी यही है, तरीका भी यही है कि पहले कुरान की तफसीर खुद कुरान से देखी जाती है कि एक आयत की तफसीर दूसरी आयत से जो है बयान की जाती है। कुछ अहबाब हमारे यहाँ इसके अंदर भी जो है वो डंडी मार जाते हैं कि वो इस हवाले से कि जो है कुरान की आयत तो पढ़ते हैं, तर्जमा भी वही करते हैं जो कुरान का है, लेकिन मुकम्मल नहीं करते। उस जगह से तर्जमे को हज़्फ़ कर जाते हैं कि जहाँ से या तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम की शान बयान हो रही हो या अल्लाह के वलियों की शान बयान हो रही हो, तो वहाँ से उस चीज़ को हज़्फ़ कर जाते हैं। अच्छा, मैं आपके सामने जल्दी जल्दी आयतें पढ़ देता हूँ ताकि आपको भी एहसास हो जाए मैंने कोई हवा में तीर नहीं चलाया। एक जगह पर मैंने एक आयत मुबारक पढ़ी, हज़रत तुम गौर करिएगा, सूरतुल अहज़ाब की आयत लिखी हुई माँ दीवार पर, हाफिज साहब गलती हो तो इसलाह फरमा दिएगा, सूरतुल अहज़ाब की आयत मुबारक लिखी हुई वहाँ पर जो ना दीवार पर दो आयतें, आयत नंबर 70 और 71, या अय्युहल्लज़ीना आमनू आमनुत्तकुल्लाह वकूलू कौलन सदीदा युस्लिह लकुम अमालकुम वयग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا। ये भी एक मुस्तकिल उनवान है, इस पर गुफ्तगु की जा सकती है, लेकिन मैं आपको ये बता रहा हूँ कि लोग करते क्या हैं। अब वहाँ ये आयत मुबारक ऊपर लिखी हुई, नीचे तर्जमा लिखा हुआ, मैं तर्जमा आपको आयत के साथ सुना देता हूँ ताकि आपके समझ में आ जाएगा, आप खुद फैसला कर लेंगे कि कहाँ पर कमी है, मुझे नहीं बताना पड़ेगा इंशाल्लाह। आयत है या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, ये उर्फी माना है, मफहूमी माना है, जाहिर सी बात है आवाम है तो मफहूमी माना किया। इत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरो, वकूलू कौलन सदीदा, वो जब भी कहो साफ सुथरी अच्छी बात कहो, युस्लिह लकुम अमालकुम ताकि तुम्हारे अमाल सुधर जाए, वयग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम और तुम्हें तुम्हारी बख्शिश हो जाए, तुम्हारी मगफिरत हो जाए। यहां तक तर्जमा लिखा हुआ था, अब आगे शायद समझ में किसी के आ गया हो। यहां आयत कहां तक लिखी थी? वमन युतीउ अल्लाह व रसूलहु फकद फाज़ फौज़न अज़ीमा, और तर्जमा लिखा यहां तक, जहां तक मैंने अभी आयत पढ़ के सुनाई, वमन युतीउ अल्लाह व रसूलहु फकद फाज़ फौज़न अज़ीमा का तर्जमा ही नहीं लिखा हुआ। हो सकता है कहने वाला कह दे जगह नहीं होगी, लेकिन उसके नीचे फुल स्टॉप भी लगा हुआ था, आयत का नाम भी लिखा हुआ, आयत के नंबर भी लिखा हुआ था, सूरत का नाम भी लिखा हुआ था। इसका मतलब है पूरी दोनों आयतें लिखी, तर्जमा क्यों नहीं लिखा? सिर्फ इस वजह से नहीं लिखा कि प्यारे मुस्तफा करीम अलैहिस्सलाम की शान बयान हो रही थी। वमन युतीउल्लाह व रसूलहू फकद फाज़ फौज़न अज़ीमा, और जिसने अल्लाह की अतात की उसके रसूल की अतात की तो वो बेहतरीन फलाह और कामयाबी पा गया। यानी पूरा एक एक जो है ना वो सिक्वेंस होती है। तो खैर, हम कुरान से पूछते हैं, ए कुरान सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, इनाम याफ्ता बंदे कौन है? कुरान खुद हमें बताता है अनअमल्लाह, इनाम याफ्ते बंदे अलैहिम मिनन नबीजीना वस्सिद्दीकीना वश्शुहदाए वस्सालिहीन, के तरतीब है कि इनाम याफ्ता बंदे कौन है? नबी हैं, शोहदा हैं, सिद्दीकीन हैं, शोहदा हैं, नेक बंदे सवालहीन हैं। तो हम सवालहीन के तो जिक्र कर रहे हैं, हम जिक्र किसका कर रहे हैं? सवालहीन का ही तो जिक्र कर रहे हैं, नेक बंदों का ही तो जिक्र कर रहे हैं। तो जिक्र हम जब कर रहे हैं उन बंदों का, तो हमें पता होना चाहिए कि उन बंदों के अहवाल क्या थे। सरकार गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रहमतुल्लाह तआला अलैहि भी कहते हैं, रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, दोनों मेरी आदत है
वही निकलता है मुंह से, तो बहरहाल दोनों तरीके से जो है ना वो बेहतर है। तो हुजूर हुजूर गौसे पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह, आपकी शान हम कई दफा सुनते हैं, करामतें भी सुनते हैं, करामतों का जहूर भी आपसे बहुत कसीर तादाद में हुआ, लेकिन ये याद रखिएगा नबी के लिए मोजज़ा दिखाना ये जरूरी होता है और वली के लिए करामत को छुपाना ये जरूरी होता है। जो जाहिर हो जाए खुद से, खर के आदत कोई ऐसा काम कि जो आदतन मुहाल हो वो नबी से हो तो उसे हम कहते हैं मोजज़ा, और किसी वली से हो, नेक बंदे से हो, गैर नबी से हो तो उसको हम करामत कहते हैं, यानी वो काम जो अकल में नहीं आता। यहां मैं आपको करामतें अभी नहीं सुना रहा, सिर्फ और सिर्फ क्योंकि हम अल्हम्दुलिल्लाह अहले मोहब्बत हैं, अहले अकीदा हैं, अहले इल्म हैं अल्हम्दुलिल्लाह, तो हमें सबको ये बात मालूम है कि हुजूर गौसे पाक की क्या शान, क्या मर्तबा, क्या रिफात। सवाल ये पैदा होता है कि ये आपको शान और मर्तबा पीछे कहां से मिली। वैसे तो सरकार गौसे पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह आप मादरजात वली थे ये कहा जाता है। एक जगह पर एक अल्लामा साहब ने बात सही कही थी लेकिन वो कमेटी वालों को पसंद नहीं आई। उन्होंने बयान में ये कहा कि कोई भी वली जो है वो पैदाइशी वली नहीं होता, असल में नबी पैदाइशी नबी होता है। तो अल्लामा साहब ने बात दुरुस्त कही थी लेकिन वो कमेटी वालों को ये बात नागवार गुजर गई, तो उन्होंने शिकायत की हमसे आके हम जिम्मेदार। तो मैं समझ गया इनका मिजाज क्या है। बहरहाल क्योंकि जिसका ऊपर का हिस्सा खाली हो, क्योंकि हम गौसे पाक को कहते हैं मादरजात वली, हम उनको पैदाइशी वली नहीं कहते, हम कहते हैं मादरजात वली, यानी कि वो माँ के पेट में जब आए ना उसके बाद माँ जो थी आपकी नेक सवाले खातून उनकी बरकत से, और फिर आपके वालिद मोहतरम, कई मरतबा वाकया सुना होगा सेब वाला वाकया, बड़ा मशहूर वाकया, मैं वाकया यहाँ सुनाना मकसूद भी नहीं है, वक्त भी नहीं है। आप कितने नेक परहेजगार थे कि एक सेब की खातिर जो कि शरीयत में कहीं ना कहीं छूट भी मिल जाती है, उसकी खातिर तकवा, उसकी खातिर जो है इतना तवील अरसा, मैंने आज पढ़ा कि कई दिन सफर किया, तो उसके बाद जब एक मुकाम पर जब दरख्त देखा और फिर आप बाग में गए और फिर वो जो बाग के जो मालिक थे, माली नहीं कहने चाहिए, मालिक थे क्योंकि वो बहुत बड़े अल्लाह के वली बुजुर्ग, तो उन्होंने देखा एक नौजवान शख्स इतनी दूर से आया है, पहचान गए, अपने पास रखा, फिर आखिर में अपनी साहबजादी से जो है वो आपकी शादी फरमाई, निकाह फरमाया, और निकाह फरमाते वक्त एक बात कही, सुनी होगी आपने अक्सर लोगों ने, तो आपने कहा उन्हें गौसे पाक से कि भाई जो शर्तें थी वो पूरी हो गई थी। कहा कि भाई एक शर्त और है फिर तुम्हें माफ़ी मिलेगी। कहा कि वो क्या शर्त है। अब देखिए बाकी शर्तें तो ऐसी थी कि जिसकी कोई टाइम लिमिट था कि भाई एक साल या दो साल में बाग की निगरानी करूंगा, मुझे छुटकारा मिल जाएगा, खुलासी मिल जाएगी, लेकिन ये वाली शर्त तो जिंदगी भर बंधने की थी। कहा कि तुमने मेरी बेटी से निकाह करना। चले भी यहां तक भी एक बात कबूल हो जाती है, निकाह करना है। अच्छा भाई निकाह करना है जिस बेटी से, वो बेटी जो है वो आंखों से नाबीना है, वो पैरों से और हाथों से अपाहिज है, लंगड़ी है, वो सुन भी नहीं सकती। अब इतनी सारी चीजें किसी में हो जाए, अब तसव्वुर तो करे इंसान के वो फिर है क्या शख्स। एक अल्लाह तबारक व तआला ने किसी को सुनने की ताकत से अगर महरूम किया होता है तो उसके लिए देखने की ताकत अल्लाह ताला कुछ इजाफा कर देता है। किसी को देखने की ताकत नहीं होती उसकी छठी हिस्स, और सुनने की ताकत उसकी तेज होती, यानी कोई ना कोई चीज अल्लाह ताला उसको अता फरमाता है। यहां जो चीज बताई जा रही है
वो तो उसमें कुछ है ही नहीं बज़ाहिर, उसके बावजूद भी सिर्फ आखरत की फिक्र, फिक्र आखरत, आज का जो पैगाम सिर्फ आखरत की फिक्र के लिए कि मेरा एक सेब का कर्ज माफ हो जाए, कहा यह भी कबूल है। तो फिर शादी हो जाती है, निकाह हो जाता है, निकाह होने के बाद जब अंदर कमरे में दाखिल होते हैं, वहां देखते हैं तो एक नौजवान और खूबसूरत और हसीन और जमील नूरानी शक्ल वाली एक खातून मौजूद है, तो वापस आ जाए, कहा कि हुजूर अंदर तो कोई और है, कहा कि नहीं मेरी साहबजादी, कहा कि नहीं हुजूर अंदर तो कोई और है, कहा नहीं वो मेरी साहबजादी, कहा हजरत अंदर जो आपने हुलिया बताया उनमें से तो कोई भी चीज नहीं पाई जा रही, और बल्कि और मजीद हुस्न का इजाफा। तो आपके जो ससुर थे आपने फरमाया कि असल में मैंने जो ये बात कही तुम्हें मिसाल के तौर पर कही कि मेरी बेटी जो नाबीना है वो देख नहीं सकती, वो मैंने इस मानों में कहा कि उसने आज तक किसी नामहरम को नहीं देखा, उसने आज तक किसी नामहरम की आवाज नहीं सुनी, वो आज तक मेरी इजाजत के बगैर और कोई भी शरई गैर शरई जगह पे वो अपने कदमों से चलकर नहीं गई, उसने आज तक अपने हाथों से कोई गुनाह नहीं किया। तो मैंने इस मानों में तुम्हें ये बात समझाई थी। आप ये देखें कि जब माँ ऐसी और बाप ऐसा तो उनकी औलाद तो गौसे पाक होगी ना। तो पता ये चला कि अगर हमें अपनी औलादों को नेक बनाना है तो हमें नेक बनना पड़ेगा, हमें नेक बनना पड़ेगा। हम कहें कि हमारे नेक बनने से क्या होगा, याद रखें फर्द से मुआशरा बनता है, मुआशरे से कौम बनती है, कौम से अकवाम बनती है। मैं कहूं कि मेरे सुधर जाने से क्या होगा तो फिर हर बंदा ये कहेगा। एक बादशाह था, नाम अभी जहन में नहीं आ रहा, तो उसके दौर के अंदर बड़ा अमन सुकून सलामती सब चल रहा था मामला। तो वजीर से कहा कि भाई सब तो बड़े खुशहाल हैं। वजीर ने कहा हजरत आपको आजमाना है? हाँ भाई आजमाना भी चाहिए। कहा कि सही है, फिर आप एक ऐलान फरमा दीजिए। एक हौज है खाली, जितने भी कवाले हैं दूध वाले, हर एक के पास ही तकरीबन गाय होती थी, जो दूध बेचे वो सुबह एक जग या एक गिलास जो है वो इस तालाब में लाके डालेगा सुबह फजर से पहले यानी अंधेरे में। अब सही ऐलान हो गया भाई। अब जब सुबह हुई रोशनी हुई तो देखा उस तालाब में क्या है, पानी। बादशाह ने कहा ये क्या है? तो जब तहकीकात हुई तो पता ये चला कि हर शख्स ने ये सोचा कि मेरे एक गिलास या एक जग पानी डालने से क्या होगा, वो सबने पानी डाल दिया तो वो सब पानी ही पानी रहा। जिस तरह हमारे यहां आजकल दूध वालों का हाल है, अल्लाह ताला हम सबको इसके हलाल खाने कमाने की तौफीक अता फरमाए। तो मैं चूंकि इन लोगों को हवाले से कुछ कुछ जानता हूं, तो जब दूध जहां से चलता है ना वो अलग पानी मिलाता है, जहां दुकान जहां गाड़ी होती है गाड़ी, वो गाड़ी वाला अलग पानी मिलाता है, जितना दूध निकालता है उतना पानी मिला देता है ईमानदारी से। फिर जब वो गाड़ी वाला दुकान पर उतरता है जिसे हम अच्छा दुकानदार कहते हैं दूध वाला, वो भी थोड़ा सा पानी मिला देता है। और जो अच्छा दुकानदार होता है उसकी जो जिसने हिसाब किताब पूरा करना होता है वो नहीं मिलाता, और जो थोड़ा कम अच्छा होता है वो भी पानी मिला देता है। फिर जब घर आते हैं तो हम भी थैली से थोड़ा सा निकाल के पानी मिला देते हैं। बहरहाल कुछ ना कुछ उसके अंदर तो जो ना गजाइत बाकी रहती है वो हमें मिल जाती है। तो बहरहाल इस वक्त कहने का मकसद और मुद्दा आइए, हमें सुधरना होगा, हमें अपनी इस्लाह करनी होगी, हमें अपने घर वालों की इस्लाह करना होगी, हमें अपने घर की खवातीन की इस्लाह करना होगी। अगर एक खवातीन एक खातून सॉरी एक खातून की जो है
अगर इसलाह हो जाए तो एक खानदान की इसलाह हो जाती है, क्योंकि हमने तो बाहर चला जाना है, घर में कौन है बच्चों के साथ, बच्चों की माँ। आप ये देखेंगे जो अभी बायकॉट वाला मामला चला, सोशल बायकॉट जो किया गया और फलस्तीन के हवाले से जो यहूद और नसारा की प्रोडक्ट का बायकॉट जिस तरीके से किया गया, पहले भी कई दफा हुआ ये बायकॉट, कई दफा हुआ है, लेकिन शायद इतना असर नहीं पड़ा जब डेनमार्क का वाकया हुआ, जब फ्रांस का वाकया हुआ, बहुत दफा यह हुआ है। लेकिन इस दफा जो है, एक तो ये है कि जाहिर सी बात है कि वो जुल्म और बर्बरियत यहूद और नसारा ने मचाई है कि जो तारीख में कभी नहीं मिलती, तो अल्लाह तबारक व तआला उन सब को नेस्त व नाबूद फरमाए, मुसलमानों को फतह व नुसरत अता फरमाए। तो हुआ ये कि जब हमारे घर की खवातीन में शऊर आया, जब वो सौदा लेने के लिए बाहर जाते हैं, ये जब आजकल मॉल है दीगर जगह, तो वहां पर हर शख्स ने ये कोशिश की कि मैं कोई नेमुल बदल लूं। तो आप ये देखें उसका असर जाहिर हुआ या नहीं हुआ, हमारे बच्चों के अंदर शऊर आया या नहीं आया। बच्चे अब हमें बताते हैं कि बाबा ये फला बिस्किट नहीं खाना, ये फला चीज हमें खाना ही नहीं है। बच्चों में शऊर आया, कैसे आया, घर की माहौल से आया। तो जब हम घर के माहौल से इतना फर्क ला सकते हैं, तो क्या हम घर के माहौल से घर में दीन नहीं ला सकते, क्या हम घर के माहौल से घर के माहौल को बच्चों को नमाजी नहीं बना सकते, क्या हम उनको कुरान का आदि नहीं बना सकते। हम में का हर शख्स जानता है कि ये मोबाइल जो है हर बच्चा चलाना जानता है, मैसेज करें तो बता दे, हर जो है ना बच्चा जो है ना वो चलाना जानता है। क्यों जानता है, क्योंकि बड़े के पास मोबाइल, बच्चा देखता ले लेता, वो चलाना सीख लेता है। वरना बच्चे को क्या पता, बच्चे को तो कुछ नहीं पता कि वो मोबाइल है क्या। अगर इस मोबाइल की जगह हमारे हाथ में हो कुरान, हमारे हाथ में हो दीनी किताब, आप देखें जिसके घर के अंदर छोटे छोटे बच्चे हैं, अल्लाह ताला सबके बच्चों को सलामत रखे, हाफिज कुरान आलिम कुरान बामल बनाए। एक आदत होती है, हुक्म भी ये, नमाज जब मस्जिद में पढ़े ना तो नफिल घर में आके पढ़े। खवातीन को तो पढ़ना ही घर पे, तो मर्दों को भी, लेकिन आजकल चूंकि माहौल हमारा ऐसा है, पता चला है कि मस्जिद से छोड़ी घर में भी रह गई, रास्ते में किसी ने पकड़ लिया। और हुआ भी यही, ये जो हमारे यहाँ जो कमी हुई है ना, वो ही भी यही। एक बुजुर्ग मेरे बहुत अच्छे मोहतरम अजीज मोहतरम और सूफी जनाब मोहम्मद मखदूम अहमद रजा साहब रहमतुल्लाहि ताला अलैह, बुजुर्ग थे, हमारे दोस्त थे, उनके साहबजादे भी मौजूद हैं यहाँ पर, और मेरे दोस्तों में से भी थे और बुजुर्गों में से भी थे, तो कई बातें होती थी उनसे। उन्होंने एक बात मुझे कही, उन्होंने कहा कि जिस शख्स के जहन में से, नमाजी की बात की, जिस नमाजी के जहन में से पहली सब की अहमियत निकल जाएगी ना, एक वक्त आएगा वो नमाज छोड़ देगा। मैंने कहा कैसी बात कर रहे हो, पूछा मैंने इसलिए कि मेरे इल्म में इजाफा हो। कहने लगे कि जब पहली सब की फजीलत होती है ना, बंदा कोशिश करता है मैं पहली सब में पहुंचूं, पहली में नहीं तो दूसरी में, दूसरी में नहीं तो तीसरी में, जब उसके जहन से पहली सब की अहमियत निकल जाती है ना, अब वो सोचता है यार अभी चला जाऊंगा, अभी तो वक्त है, अभी तो अजान हुई है, पूरे 20 मिनट है, अभी तो सलात हुई है, अभी तो बड़ा वक्त है, चला जाऊंगा, 10 मिनट और बाकी है। वो जाते जाते फिर बंदा पीछे आते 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 होता ही है कि वो एक वक्त होता है कि वो नमाज से दूरी इख्तियार कर लेता है। शैतान जो आपको बहकाएगा वो ऐसे थोड़ी बहकाएगा कि डायरेक्ट नमाज छोड़ दो। तो फिर क्या हुआ कि अब किसी ने ये कहा कि जिस शख्स की सुन्नतें और सुन्नतें मौकीदा और फराइज पूरे ना हो तो उसकी जो है नवाफिल कबूल नहीं होती। हकीकत भी है, लेकिन कहीं जगह नवाफिल का भी फायदा है। तो फिर हुआ यह कि लोगों ने नवाफिल छोड़ना शुरू कर दी। जब नवाफिल छोड़ना शुरू कर दी, सुन्नतें गैर मौकीदा छोड़ना शुरू कर दिया, छोड़ने का तो इसलिए कहा था कि इसकी जगह कजाए उमरी पढ़ो, इसलिए कहा था, वो भी छोड़ी और वो भी रह गई।
नतीजा उसका यह हुआ कि आज ईशा की नमाज जमात के साथ सूरह मुल्क मिलाकर दोनों दुआएं मिलाकर भी 22-23 मिनट में हो जाती है। वो बच्चों को हम बताते हैं 17 रकातें होती हैं। हमारा बच्चा क्या सवाल करेगा हमसे, बाबा आपने कहा था 17 रकातें होती हैं। वो तो इमाम साहब ने दो दुआएं भी मांग ली, सूरह मुल्क भी पढ़ा दी, उसकी रद्द भी कर दी, सब कुछ कर दी, 22-23 मिनट तो ये अलमिया है। खैर बातें बहुत सारी हैं करने को। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको दीन पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। हुजूर गौसे पाक के सदके, 11वीं शरीफ के सदके हम सब के घराने को जन्नती घराना बना दे। हम सब के घरानों के अंदर जो है हमें इस तरीके की नेक महफिल करने की तौफीक अता फरमाए। जिन घरों में नमाजें पढ़ी जाती हैं, मैं बता रहा गया था कि उन घर में छोटे छोटे बच्चे हैं ना, वो मसल्ले पे आके खड़े होते हैं, कभी सजदा कर रहे होते हैं, कभी रुकू कर रहे होते हैं, कभी कुछ अपने तई ये वही कर रहे हैं, उन्हीं के घर में कर रहे होते हैं जिनके घर में नमाजें पढ़ी जाती हैं। और जिनके फिर वो एक वक्त आता है कि बच्चा सही नमाज पढ़ने लगता है फिजिकली, फिर एक वक्त आता है उसको आप मखारिज के साथ पढ़ा दें, लेकिन फिर एक वक्त आता है उसको आप मस्जिद भी अपने साथ ले जाए। तो अल्लाह तबारक व तआला हम सबका हामी नासिर और मददगार हो। और जो कुछ भी कलिमात कहे, चूंकि वक्त की कमी थी तो मौजू मैंने आपको पहले ही कहा कोई भी नहीं बन सकता, गुफ्तगू मेरे जहन में भी बहुत सारी थी, अगर एक मिनट दे दें तो एक वाकिया है बहुत मुख्तसर करके सुना दूं। इमाम मोहम्मद गजाली रहमतुल्लाह ताला अलैह का ये अजीम शख्सियत बता रहा हूं कि इनकी वालदाएं कैसी थी। तो इमाम मोहम्मद गजाली रहमतुल्लाह ताला अलैह के भाई थे मोहम्मद हामिद गजाली रहमतुल्लाह ताला अलैह, वो भी बहुत बड़े वली थे। वो इतने बड़े वली थे वो जाहिर क्या, वो तो बातिन देख लेते थे। तो वो इमाम मोहम्मद गजाली के पीछे नमाज नहीं पढ़ते थे। इमाम मोहम्मद गजाली का नाम तो सुना होगा, मकाशिफतुल कुलूब बहुत मशहूर किताब है, अपने वक्त के बहुत बड़े आलिम। तो इमाम मोहम्मद गजाली रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अपनी वालदा मोहतरमा से शिकायत की, अम्मी जान इसको देखे हामिद को, लोग मेरे पीछे नमाज पढ़ती है, मुझे इमाम मानती है, मसले पूछती है, सब पूछती है, ये मेरे पीछे नमाज नहीं पढ़ता, लोग इस पर जो ना बातें बनाते हैं, इनका भाई नमाज नहीं पढ़ता, अम्मी जान जरा इनको समझाइए। वालदा ने कहा बेटा क्या बात है, क्यों नमाज नहीं पढ़ते, आज से नमाज पढ़ना जाके भाई के पीछे। जी अम्मी सही है, चलेगा नमाज पढ़ने के लिए। नमाज पढ़ी, नियत बानी इमाम मोहम्मद गजाली रहमतुल्लाह ताला आगे, इमाम हामिद गजाली पीछे, बीच सब में। अब क्या हुआ कि उन्होंने नियत बानी नमाज पढ़ने के लिए, एक रकात हुई, सजदे में गए, इमाम ने कहा अल्लाहू अकबर, सजदे में गए, इमाम हामिद रजा गजाली जो पीछे थे नियत तोड़ के भाग गए। अब इमाम मोहम्मद गजाली रहमतुल्लाह ताला अलैह दुआ के बाद घर आया और कहा कि वालदा आज देखिए इसने क्या हरकत की, क्या किया, रोज तो नमाज नहीं पढ़ता था, आज नमाज पढ़ी तो नमाज में भाग के आ गया, नमाज तोड़ दी, लोग तो और बातें बनाने लगे। कहा कि भाई हामिद इधर आओ, तुमने ये क्या हरकत की, तुमने बताओ ये हरकत क्या की कि तुम भाई के पीछे नमाज पढ़ी और तुमने नियत तोड़ के भाग गया। कहा वालदा मैं क्या करता, मैंने तो नियत बानी थी अल्लाह के लिए नमाज पढ़ने की, भाई ने भी यही नियत बानी थी, तो जब भाई ने नमाज पढ़ी एक रकात तो अल्लाह के लिए पढ़ लेते, और जब सजदे में गए तो वो तलाक के मसाइल हल करने लगे, क्योंकि बहुत बड़े इमाम थे ना, मसाइल फतवे बहुत, तो उनके जहन में कोई तलाक का मसला आ गया। कहा मैं क्या करता, उनके जहन में तलाक का मसला आ गया, मैंने कही तो तलाक के लिए नमाज पढ़ ले, मैं पीछे निकल के भाग के आ गया। वालदा भी तो थी ना इमाम मोहम्मद गजाली रहमतुल्लाह ताला अलैह की, इमाम हामिद गजाली रहमतुल्लाह ताला अलैह की, तो आपने डाटा ने कहा कि तुझ में और मोहम्मद गजाली में क्या फर्क रहा, वो उसकी नमाज जो है अगर वो तलाक पे पहुंच गई, तेरी नमाज उसकी तलाक तक कैसे पहुंची, तू अल्लाह के लिए नहीं पढ़ रहा था क्या। ये खैर एक कश की बातें और बुजुर्गों की बातें, ये बातिन की बातें, फतवा तो जाहिर पे लगता है। खैर अगर जैसी हम जाहिरी नमाज पढ़ते हैं, अगर वो भी हम पढ़ते रहें, नमाज में जो कुछ भी करते रहें, करना नहीं चाहिए,
और अल्लाह ताला में उसे कबूल फरमाए। जो कुछ भी कलिमात का है अल्लाह तबारक व ताला उसको अपनी बारगाह में कबूल फरमा कर इन सब का सवाब हुजूर नबी करीम रऊफुर रहीम अलैहिस्सलाम तक पहुँचा कर गौसे पाक की बारगाह में पहुँचा कर हमारे भाई मोहम्मद खुर्रम शेख साहब के वालिदैन को और मेरे चचा मोहतरम मोहम्मद रई शेख साहब जो खुर्रम साहब के ससुर भी हैं अल्लाह तबारक व ताला उनको पहुँचाए। वह आखिर दुआ अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।